लोको पायलट और एरोप्लेन के पायलट की सैलरी कितनी होती है और उन्हें क्या क्या सुविधा दी जाती है, आइए जानते हैं। रेलवे में जब कोई नया लोको पायलट बनता है तो शुरुआत में मालगाड़ी चलाने को दी जाती है, जिसकी सैलरी 25,000 से 35,000 है। फिर 2 साल के एक्सपीरियंस के बाद उन्हें लोकल ट्रेन चलाने को दी जाती है, जिसे उन्हें 35,000 से 50,000 महीना वेतन मिलता है। फिर 5 साल के एक्सपीरियंस के बाद उन्हें एक्सप्रेस ट्रेन चलाने को दी जाती है, जिसमें 80,000 से 1,20,000 प्रति महीना वेतन मिलता है। अगर इनकी सुविधा की बात की जाए तो गवर्नमेंट जॉब के कारण इनकी पेंशन भी बन जाती है, उन्हें भी फ्री मेडिकल और जीवन बीमा भी मिल जाता है। अब बात करते हैं जहाज उड़ाने वाले पायलट की। उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। उनकी शुरुआती सैलरी 2 से 3 लाख पर मंथ है। प्राइवेट प्लेन उड़ाने पर 2 से 4 लाख और कमर्शियल प्लेन उड़ाने पर 3 से 10 लाख रुपए पायलट को दी जाती है।